नमस्कार दोस्तों, राम कैलाश यादव। दोस्तों हमारे प्रतापगढ़ ब्लॉग चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम जो है ग्रीस डेयरी फार्म का विजिट करेंगे। आपको दोस्तों हम दिखाएंगे उनका किस तरह से फार्म बना हुआ है, राशन रखने की जगह है उनका कहाँ, और चारा, हरा चारा काटने की जगह कहाँ है, और उन्हें खिलाने का जगह कहाँ पर है, और खिला करके दूसरी जगह पर बांधने का स्थान कैसे बना हुआ है। और आपको दोस्तों हम एक टोटली दिखाते हैं। ये दोस्तों डेयरी फार्म विजिट करने का यही हमारा मकसद है। इससे दोस्तों आप लोगों को भी एक मोटिवेट मिलता है, यानी आप लोगों को एक साहस मिलता है, काम करने की साहस मिलती है, एक प्रेरणा मिलती है कि इन्होंने गाय भैंस से पालन किया है। लेकिन दोस्तों ये ग्रीस डेयरी फार्म जो है वहाँ पर सिर्फ गायों का ही पालन किया गया है। कुछ ही गाय हैं उनके पास से, अभी नए नए डेयरी जो है उनका शुरुआत हुआ है, जो एचएफ की काऊ हैं। तो दोस्तों आज हम आपको दिखाते हैं टोटल कि वहाँ पर उनका बांधने के कितना जो है जानवर बांधने के लिए जगह बनवाए हैं और किस तरह से उनका व्यवस्था है। तो वहाँ दोस्तों आप देख पाएंगे। तो दोस्तों दिखाने से पहले ये कहूँगा, अगर आप लोग चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। और दोस्तों अगर आपको मन में कोई सवाल है तो उसे कमेंट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको हम दिखाते हैं इनके ग्रीस डेयरी फार्म की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों हम पहुंच गए हैं ग्रीस डेयरी फार्म में। आप देख रहे हैं दोस्तों जो ताला लगा हुआ है वो राशन रखा जाता है। वो जो हरा चारा थोड़ा दिख रहा है वो हरा चारा काटने की जगह है, जहां हरा चारा को छोटा छोटा किया जाता है। तो दोस्तों हम पहुंच गए हैं डेयरी फार्म पर ग्रीस चंद जी के। सबसे पहले दोस्तों आपको दिखा देते हैं ये वो जो ताला लगा हुआ है दोस्तों, वहां पर आप समझ लीजिए वो राशन रखा जाता है। और ये जो है हरा चारा काटने की जगह है। तो इसको हम अंदर चलते हैं, देखते हैं किस तरह से हरा चारा को छोटा छोटा करके अपने पशुओं को खिलाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर व्यवस्था अच्छा है। आप देख पा रहे हैं कि मशीन में लगाया हुआ है, जो सेट किया गया है, जो लाइट से चलाया जाता है, और बहुत ही बढ़िया है। और दोस्तों हम आज अभी इसका जो है निरीक्षण करते हैं, देखते हैं कि ये फार्म कितना बड़ा, कैसा बना है, कैसा अच्छा है। तो दोस्तों देख लीजिए आप भी, यहाँ पे लगभग आपको यहाँ से वहाँ तक की लंबाई काफ़ी होगा। लगभग काफ़ी क्या, उनसे हमने बात किया तो लगभग बोल रहे थे कि 48 फीट है यहाँ से वहाँ तक जो बना है। ये जो फार्म से सिर्फ फार्म तक का लंबाई यहाँ से वहाँ तक का 48 फीट है। तो इसमें दोस्तों नीचे भी व्यवस्था अच्छा बनाया गया है, और जो कीचड़ विचड़ ना रुके इसके लिए ईंट का भी व्यवस्था कर दिया गया है, ताकि वहाँ मूत्र गोबर को साफ कर सके और अच्छी तरह से धुलाई हो सके। तो एक बात हमें दोस्तों यहाँ अच्छा यही लगा कि जो ये डेयरी फार्म है, दिन में लगभग 11-12 बजे तक सभी पशुओं को खिला दिया जाता है। खिला करके यहाँ से निकाल करके बाहर बांध देते हैं। बाहर बांधने से दोस्तों उन्हें भी एक अच्छा रहता है कि उन्हें बैठने में भी सुविधा रहती है, थोड़ा उन्हें दिक्कत नहीं होता। ईंट पर होता क्या दोस्तों, उन्हें बैठने में थोड़ा दिक्कत होता है। इसके लिए व्यवस्था जो बनाया गया है काफ़ी अच्छा व्यवस्था लगा हमें। और ये लोग भी जो व्यवस्था तैयार किए हैं बहुत ही बढ़िया व्यवस्था है। यहाँ पर आप देखेंगे तो एक साइड जो है ईंट दिसा हुआ है, एक साइड मिट्टी डाली हुई है। तो यहाँ से वहाँ तक के पूरा अच्छा व्यवस्था है। और जो यहाँ पशु हैं उन्हें बाहर बांधा गया है। उस पशु को भी दोस्तों हम आपको दिखा देते हैं कि इनके पास कितनी गाय हैं। तो गाय भी हैं जो दोस्तों अच्छी गाय हैं, एसएफ की हैं। और यहाँ दोस्तों बांधने की बात करें, इसमें कितने पशु आएंगे, लगभग इसमें दोस्तों 18 दूना 36 पशु आ जाएंगे। तो दोस्तों हम चलते हैं इनके पशु की तरफ। तो दोस्तों हम आपको दिखाते हैं इनके पशुओं को किस जगह पर बांधते हैं, सुविधा इनका कैसा है। और दोस्तों इसको हम टोटली फार्म में दिखाते हैं आपको, कितना बड़ा है,
कहाँ से कहाँ तक ये फार्म है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं वो दिख रहा है आपको, वहाँ से लेके चारों तरफ आप देखेंगे तो काफ़ी जगह दिख रहा है इसमें, हमें काफ़ी जगह दिखाई दे रहा है दोस्तों। और नीचे जो बहुत ख़ास बात हमें दिखाई दी, जो हमें सबसे अच्छा लगा, तो आप देखें दोस्तों नीचे मिट्टी है। तो दोस्तों पशु जितने भी हैं उन्हें मिट्टी में बैठने में और रहने में बहुत ही अच्छा रहता है, उन्हें बैठने में कोई दिक्कत नहीं होती, कभी उनके घुटने खराब नहीं होते, उनके थन भी खराब नहीं होते। आपको दोस्तों ऐसा अक्सर देखने को मिलता होगा कि जिस पशु को प्लास्टर पर यानी ईंट पर बांधा जाता है, हमेशा के लिए बांधे जाते हैं, हमेशा बंधे पड़े रहते हैं ईंट पर, तो ऐसा भी कभी कभी देखने को मिल जाता है कि उनके जो थन होता है, छाती होती है, दब जाती है उस ईंट से, तो जिससे उनके थन में आपको देखने को मिल जाता होगा कि थन कट गया है, इसमें थनैला रोग हो चुका है, मतलब कोई न कोई दिक्कत हो जाती है, थन खराब हो गया है, तो ये दब जाने की वजह से ऐसा समस्या देखने को मिलता है। तो दोस्तों हमें सबसे बड़ी खुशी की बात यही हमें देखने को मिली कि नीचे जो मिट्टी है बहुत बढ़िया है और जगह भी काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों और आपको आगे हम दिखाते हैं कि इनका व्यवस्था किस तरह से बनाया गया है। आप देख पाएंगे दोस्तों, आपको फार्म भी दिखा देते हैं, इसमें जो बांधने की सुविधा इनका है, लगभग 18 एक साइड बांध सकते हैं, 18 जानवर एक साइड बांध सकते हैं, यानी 36 जानवर इसमें आ जाएंगे। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट टाइम फिर हमारा कोई अच्छा सा वीडियो अपलोड होगा। थैंक्स दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।